अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज 6 दिसंबर बरोज़ बहुत और टाइम हो चुका है 3:18 और डाउन अब Zbkh स्पेशल गुड्स ट्रेन बकर से डिपार्चर हो गया, जिसको लीड कर रहा है GU40 900 का मुझे नंबर भूल गया। और इसके पीछे एक डेड पावर अटैच है 8041 लोकोमोटिव। और ये एम्प्टी लोड जा रहा है कुंदियाँ और डाउन में यूसुफ वाला कॉल बन के आएगा। और इसका क्रॉस से डाउन यूसुफ वाला कॉल 9006 के साथ हुआ था बकर रेलवे स्टेशन पे। हो सकता है 9012 लोकोमोटिव हो। तो बस GU40 जोर लगा रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी खूबसूरत साउंड आ रहा है। तो बस ये देखें, ये बच्चे पत्थर रख के भाग जाते हैं और इससे ट्रेन का भी नुकसान होता है और इन लोगों का अपना भी नुकसान होता है। लेकिन ये कौम समझने वाली नहीं है, पागलों वाली हरकतें करने से बाज नहीं आती ये कौम। ये देखें, अब ये पत्थर रख रहे हैं। खुदा ना खास्ता अगर इनका जिस्म का कोई पैर फंस जाता है ट्रैक में तो ये इनका नुकसान है और गाड़ी इनके ऊपर से गुजर जानी है। ब्रेक मैन है। ओल्ड ZBR ब्रेक मैन है ये।